नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीत गोस्वामी और आप देख रहे हैं जी स्मार्ट केयर। दोस्तों आज लेके आओ टॉरेक्स सिरप के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन, तो वीडियो को एंड तक देखना जिससे आपको दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके, सही तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकें और सही आपको बेनिफिट मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो टॉरेक्स सिरप, टॉर्क्यू कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है। 100 ml के दोस्तों ये बॉटल है, सिरप है, कप सिरप है और दाम है इसका 108 108 रुपये में। दोस्तों कोई भी मेडिकल स्टोर पे आपको इजीली मिल जाएगा, ऑनलाइन भी आप परचेस कर सकते हो। अब दोस्तों बात कर रहे हैं इसमें क्या क्या कंपोजिशन मिला गया। तो इसमें डिफिलरमेंट HCl, टर्पिन हाइड्रेट, एमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट दोस्तों इसमें कंपोजिशन मिलाया गया, ठीक है। अब दोस्तों मेनली किस पर्पज़ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो अगर दोस्तों आप खांसी से परेशान हो, बहुत टाइम से दोस्तों आपको खांसी है कि सही नहीं हो रही, आपने बहुत सारी कप सिरप ट्राई कर लिया लेकिन आपको दोस्तों इतना इफेक्टिव रिजल्ट नहीं मिल रहा है। अगर आपको एलर्जी वाला खांसी है, जो दोस्तों रात रात को खांसी आता हो, ठीक है, अगर कफ नहीं निकल रहा है, बलगम वाला खांसी है या सूखा खांसी हो या एलर्जी वाला खांसी हो दोस्तों, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो टॉरेक्स सिरप के। अब दोस्तों खोल के दिखा लेता हूँ किस टाइप का सिरप रहता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस टाइप का ये कप सिरप रहता है। बहुत ही दोस्तों बेस्ट 110% बहुत इफेक्टिव रिजल्ट है टॉरेक्स सिरप का, ठीक है, आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों सिर्फ एडल्ट लोग को दिया जाए, इसको बच्चों को देना हो तो आप एक बार पीडियाट्रिक डॉक्टर की कंसल्ट कर सकते हो। सिर्फ एडल्ट लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई बहुत बुजुर्ग लोग है, उसको शुगर का प्रॉब्लम है, तो उसका टॉरेक्स SF भी आता है दोस्तों, शुगर भी, वो ट्राई कर सकते हैं। लेकिन एडल्ट लोग इसको दोस्तों आपको 10 ml दिन में 3 बार लेना है, सुबह, दोपहर और रात को सोने टाइम दोस्तों, इस तरह इसको इस्तेमाल करना है, ठीक है। खाना खाने के बाद दोस्तों लेना है। कप सिरप लेने के बाद दोस्तों ऊपर पानी नहीं लेना है, पहले आप पानी ले सकते हो, क्योंकि कप सिरप लेने के बाद कभी भी पानी मत पीजिए, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों इस्तेमाल करने से कैसा भी दोस्तों, अगर पुराना से पुराना अगर आप खांसी से परेशान हो, बलगम वाली खांसी हो, सूखा खांसी हो, चाहे दोस्तों एलर्जिक वाला खांसी हो, जो मॉर्निंग में किसी लोग को दोस्तों सुबह सुबह मॉर्निंग में उठते ही खांसी शुरू हो जाता है, या किसी को रात को सोने टाइम होता है, तो उस टाइप की खांसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिलेगा। तो ये थी ऑल ओवर इन्फॉर्मेशन दोस्तों टॉरेक्स सिरप के बारे में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।